हेलो गाइस, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं आई एम द फेडेड विलन मनहुआ के चैप्टर 336 को। अगर आपने पिछला एपिसोड अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, इसलिए पहले उसे जरूर चेक कर लीजिए। तो चलिए अब बिना देर किए शुरू करते हैं। जैसे ही गुचेंग एंशिएंट हेवनली वेनेरेट को एक पपेट में रिफाइन करने वाला था, एंशिएंट हेवनली वेनेरेशन ने चुपके से अपनी 2 उंगलियां उठा ली। गुचेंग के पीछे रीइंकार्नेशन का डैओ व्हील घूमने लगा, लेकिन उसने तुरंत इसे महसूस कर लिया और मनोरंजन भरे अंदाज में पूछा कि क्या वह अब भी संघर्ष करना चाहता है। लगभग उसी क्षण जैसे जैसे रीइंकार्नेशन व्हील बड़ा होता गया, अचानक एक रहस्यमयी गहरी बैंगनी माइज्मा बगल से फूट पड़ी और उसने उस व्हील को रोक दिया। यह गुचेंग का ग्रेट डाउ ट्रेजर वेश था, जो पूरी तरह से रीइंकार्नेशन व्हील को सप्रेस कर रहा था। यह दृश्य देखकर एंशिएंट हेवनली वेनेरेट ऑन ऑफ रिकेंटेशन बुरी तरह चौंक गया। वह सोचने लगा कि गुचेंग के पास ऐसा खजाना आखिर कैसे हो सकता है। गुचेंग उसके सामने मुस्कुराया और बोला कि उसकी हैसियत को देखते हुए अगर उसने एक बार भी उसे मास्टर कहा है तो उसकी यह जिंदगी व्यर्थ नहीं गई। इसके बाद उसने शांत स्वर में कहा कि अब उसके सफर पर निकलने का समय आ गया है। अगले ही पल उनकी स्थिति से भयावह बैंगनी ऑरा का एक विशाल बवंडर फूट पड़ा, जिसने लाखों मील तक फैले पूरे स्पेस को प्रभावित कर दिया। उसी समय दूसरे क्षेत्र जीवेई डाओ डोमेन में जीवेई इंपीरियल डायनेस्टी के भीतर नीचे बसे शहरों के लोग जल्दबाजी में अपना सामान समेट रहे थे। वे सोच रहे थे कि हेवेंस बिहाइंड हेवेंस में आखिर हुआ क्या है। कुछ लोग पूछ रहे थे कि क्या कोई महाविनाश आने वाला है। इंपीरियल मिनिस्टर्स में से कुछ ने इंपीरियल लॉर्ड से पूछा कि उन्हें अब क्या करना चाहिए। एक अन्य मंत्री ने कहा कि डार्क फॉल्ट के बाद से ऐसी स्थिति दोबारा कभी नहीं हुई थी, फिर अब यह कैसे संभव हो सकता है। इंपीरियल लॉर्ड ने आकाश की ओर देखा, उसका हृदय निराशा से भर गया। उसने कहा कि आज के जीवेई डाओ डोमेन में एक भी डाओ अचीवर मौजूद नहीं है। ऐसे में वे और कर भी क्या सकते हैं। अपने महल में लौटकर उसने अपने अधीनस्थ को आदेश दिया कि उसकी सभी प्रिय कॉन्कुबाइंस को उसके बेड चैम्बर में बुलाया जाए। म्यूजिक बजता रहे, नृत्य चलता रहे। एक इंपीरियल सोल्जर तुरंत बोल उठा कि यह महाविनाश अभी तक उतरा भी नहीं है। अगर मामला वैसा न हुआ जैसा वे सोच रहे हैं तो एक इंपीरियल मिनिस्टर ने भी कहा कि वह इस तरह स्वयं को छोड़ नहीं सकता। आधा महीना बीत गया। इस दौरान गुचेंग लगभग एंशिएंट हेवनली वेनेरेट ऑन ऑफ रिकेंटेशन को पूरी तरह अपने पपेट में रिफाइन कर चुका था। धीरे धीरे गहरा बैंगनी धुंध भी छंटने लगी। एंशिएंट हेवनली वेनेरेट के सामने खड़े होकर गुचेंग मन ही मन बोला, जैसा कि एक इमॉर्टल बॉडी से उम्मीद की जाती है, इस पपेट को रिफाइन करने में सचमुच काफी एनर्जी खर्च हुई, लेकिन बदले में लाभ भी कम नहीं मिला। इस स्तर का एंशिएंट हेवनली वेनेरेट ऑन रीइंकार्नेशन असली जैसा दिखाने के लिए पर्याप्त है। उसने पास के जीवेई डाओ डोमेन की ओर देखा और आगे सोचा, अगला कदम उन अनगिनत डाओ फ्रूट क्लोन्स को ढूंढना है जिन्हें मैंने इकट्ठा किया था। सौभाग्य से उसने उन सभी को वापस अपने शरीर में नहीं बुलाया था, अन्यथा मामला वास्तव में परेशान करने वाला हो जाता। साथ ही यह किसी उपयुक्त दुनिया को खोजने का अच्छा अवसर भी होगा जहां मैं अपना लेआउट स्थापित कर सकूं। प्रकाश की किरण की तरह जीवेई डाओ डोमेन की ओर बढ़ते हुए उसने महसूस किया कि इस यूनिवर्स के हेवन एंड अर्थ लॉज भले ही खंडित थे, लेकिन वे अधिक सप्रेशन नहीं लगाते थे। समस्या केवल इतनी थी कि यहाँ लाइफ एसेंस अत्यंत दुर्लभ थी, जिसके कारण डाओ अचीवर्स का जीवन काल बहुत कम हो जाता था और उन्हें अपनी उम्र बढ़ाने के लिए विभिन्न तरीकों का सहारा लेना पड़ता था। उसने आगे सोचा कि यदि वह इस यूनिवर्स को अपने लेआउट के लिए इस्तेमाल करना चाहता है तो उसे रिवर ऑन ऑफ टाइम के दूसरे छोर से शुरुआत करनी होगी और अतीत को बदलना होगा। उधर जीवेई इंपीरियल सिटी में लोग फिर से आसमान की ओर देख रहे थे। कुछ सामान्य नागरिक राहत की सांस लेते हुए बोले कि वह एनोमली आखिरकार समाप्त हो गई। एक फीमेल कल्टीवेटर ने सहमति में सिर हिलाया और कहा कि वह पूरे आधे महीने तक बनी रही थी। दूसरा व्यक्ति चिंतित होकर पूछने लगा कि यदि वास्तव में कोई प्राकृतिक आपदा आ गई तो क्या जीवेई इंपीरियल डायनेस्टी उसे सह पाएगी। उसी समय गुचेंग जीवेई इंपीरियल सिटी के ऊपर प्रकट हुआ। नीचे देखते हुए उसने पाया कि जीवेई डाओ डोमेन में कभी ग्रेट एम्परर जीवेई नामक एक महान अस्तित्व हुआ करता था। उसी ने जीवेई इंपीरियल डायनेस्टी की स्थापना की थी, जिससे वह इस यूनिवर्स के सबसे प्राचीन फैक्शंस में से एक बन गई थी। लेकिन आश्चर्य की बात यह थी कि यह ग्रेट एम्परर जीवेई केवल क्वाजी एम्परर रियलम तक ही पहुंचा था। जहां तक वर्तमान जीवेई इंपीरियल लॉर्ड की बात थी, वह तो उससे भी अधिक निराशाजनक था। गुचेंग ने अफसोस से सिर हिलाया और मन ही मन कहा, अपूर्ण डेस्टिनी के कारण यह रियलम डाओ अचीवर्स को जन्म ही नहीं दे सकता। यहाँ जो कुछ क्वाजी एम्परर्स हुए भी थे वे सभी एंशिएंट हेवनली वेनेरेट ऑफ रीइंकार्नेशन द्वारा हार्वेस्ट कर लिए गए। इसी बीच जीवेई इंपीरियल पैलेस के भीतर लोग इधर उधर फर्श पर बिखरे पड़े थे, जबकि पूरा मुख्य हॉल अब अस्त व्यस्त हो चुका था। जीवेई इंपीरियल लॉर्ड 2 कॉन्कुबाइंस को अपनी बाहों में लिए बैठा था। उसका रूप पूरी तरह बिखरा हुआ और अव्यवस्थित लग रहा था। अचानक उसे किसी की उपस्थिति का आभास हुआ। उसने भौहें सिकोड़ते हुए बड़बड़ाया, कौन इतना साहसी है जो इस एम्परर को परेशान करने की हिम्मत कर रहा है। अगले ही पल गुचेंग उसके सामने प्रकट हुआ। थोड़ा हैरान दिखने के बाद
उसने शांत स्वर में कहा, अगर जीना चाहते हो तो उठ जाओ। कुछ समय बाद एम्परर प्राचीन ऐतिहासिक अभिलेख लेकर लौटा और गु चेंग के सामने हल्का झुककर बोला, सीनियर, ये सभी प्राचीन ग्रंथ हैं जिनमें जीवेई डाओ डोमेन का छिपा हुआ इतिहास दर्ज है। गु चेंग ने केवल सिर हिलाया और कहा, तुम जा सकते हो, ध्यान रहे कोई मुझे डिस्टर्ब न करे। एम्परर ने तुरंत आज्ञा मानी, कक्ष से बाहर निकल गया और चुपचाप दरवाजा बंद कर दिया। बाहर खड़े होकर वह हाल की घटनाओं का विश्लेषण करने लगा। उसे एहसास हुआ कि हाल ही में ये जो एनोमली दिखाई दी थी वह वास्तव में इसी सीनियर की वजह से हुई थी। यह सोचते ही उसका हृदय उत्साह से भर गया। बहुत बढ़िया, उसने मन ही मन कहा, कम से कम जीवेई इंपीरियल डायनेस्टी को नष्ट नहीं होना पड़ेगा। हालांकि उसे यह सीनियर काफी अजीब भी लगा। आखिर दूसरे सुप्रीम एक्सपर्ट्स की तरह वह हत्या या लूटपाट क्यों नहीं कर रहा था। इसके बजाय वह तो पूरी तरह इतिहास का अध्ययन करने में ही मग्न दिखाई दे रहा था। इस बीच गु चेंग सावधानी से उन प्राचीन ग्रंथों का अध्ययन कर रहा था। उन्हें पढ़ते हुए उसे पता चला कि टैबू एपॉक के बाद इतिहास का एक ऐसा दौर भी मौजूद था जो लगभग पूरी तरह मिट चुका था, जिसे डार्क फॉल्ट कहा जाता था। उस युग का कोई भी रिकॉर्ड शेष नहीं था और न ही कोई अनऑर्थोडॉक्स इनहेरिटेंस बची थी। बाद में अस्तित्व में आने वाले सभी अनऑर्थोडॉक्स फैक्शंस केवल खोदे गए प्राचीन ग्रंथों और बिखरे हुए शिलालेखों के आधार पर धीरे धीरे विकसित हुए थे। यह सोचकर गु चेंग के होंठों पर हल्की मुस्कान उभर आई। अगर वह एपिक ट्री को उसी समय नोड पर स्थापित कर दे जहां डार्क फॉल्ट समाप्त हुआ था, तो पूरे ब्रह्मांड के सभी जीवों की एपिक ट्री से जुड़ी स्मृतियां बिना किसी खामी के बदल जाएंगी। उसने स्पेस टाइम स्टील निकालते हुए कहा कि इससे वह उस स्पेशियल नोड के निर्देशांक निर्धारित करेगा, जबकि डिवाइन बोट ऑन ऑफ फॉर्च्यून उसे सीधे उस समय नोड तक ले जाएगी। कुछ ही समय बाद वह रिवर ऑन ऑफ टाइम में प्रवेश कर गया। यात्रा करते हुए उसने देखा कि यह नदी अनंत काल तक फैली हुई थी और इसकी असंख्य धाराएं स्वर्गों के भीतर मौजूद अनगिनत दुनियाओं के हर कोने तक पहुंचती थीं। इसके सामने सबसे गहरे नियम भी तुच्छ प्रतीत होते थे। उसकी दृष्टि उन सुनहरी स्पेस टाइम स्ट्रीम्स पर पड़ी और उसने सोचा कि इमॉर्टल किंग डाओ फ्रूट प्राप्त करने वाले अस्तित्व भी रिवर ऑन ऑफ टाइम में हस्तक्षेप करने का साहस नहीं करते। हल्की सजा में ऐसे घाव मिलते जो कभी नहीं भरते, जबकि गंभीर परिणाम शरीर और दायु दोनों के विनाश के रूप में सामने आते। सौभाग्य से यह केवल असंख्य सहायक धाराओं में से एक थी और उसके पास डिवाइन बोट ऑफ फॉर्च्यून का संरक्षण भी था, अन्यथा उसकी वर्तमान कल्चरेशन के साथ वह शायद जीवित भी न रह पाता। डिवाइन बोट पर खड़ा हुआ वह एक स्पेस टाइम ब्लैक होल की ओर बढ़ता रहा। जैसे जैसे वह अपने गंतव्य के निकट पहुंचा, असंख्य सुनहरी रोशनियां उसके पास से गुजरती रहीं। उसी समय अतीत के जीवेई डाओ डोमेन में एक सुनहरी चिड़िया उड़ते हुए पर्वत की चट्टान की ओर आई और जोर से ग्रैंडपा सॉन्ग को पुकारने लगी। तुरंत ही वह मानव रूप में बदल गई और सफेद वस्त्रधारी वृद्ध डाओइस्ट से पूछने लगी कि क्या उन्होंने नहीं कहा था कि ग्रेट एक्सटिंक्शन एरा के बाद इस संसार में कोई सुप्रीम एक्सपर्ट नहीं बचा। उसने दूर आकाश की ओर इशारा करते हुए बताया कि वहां से उठ रही ऑरा बिल्कुल वैसी ही थी जैसी प्राचीन ग्रंथों में वर्णित सुप्रीम एक्सपर्ट्स की थी। उसके पास खड़ा युवक बुदबुदाया कि उसे ऐसा महसूस हो रहा है मानो वह व्यक्ति अकेले ही उनकी पूरी दुनिया को नष्ट कर सकता है। वृद्ध डाओइस्ट सॉन्ग भी उतने ही स्तब्ध थे। उन्होंने कहा कि यह कोई भ्रम नहीं है, क्योंकि ऐसी ऑरा वर्तमान युग में नहीं हो सकती। फिर उन्होंने अनुमान लगाया कि शायद कोई सुप्रीम एक्सपर्ट जिसने कभी इस ब्रह्मांड को छोड़ दिया था अब वापस लौट रहा है। तभी उन्होंने दूर पर्वतों की दिशा में फैलती लाल धुंध देखी और कहा कि यदि ऐसा है तो शायद वही व्यक्ति ग्रेट एक्सटिंक्शन एरा के पीछे का रहस्य जानता होगा। महिला कल्टीवेटर ने तुरंत वहां जाकर देखने की इच्छा जताई। उसका मानना था कि शायद वही उनके सामने खड़े डेडलॉक को तोड़ने का रास्ता बता सके और उनकी इनहेरिटेंस को समाप्त होने से बचा सके। दूसरी ओर जहां गु चेंग उतरा था वहां का परिवेश पहले ही पूरी तरह नष्ट हो चुका था। उसने चारों ओर देखते हुए हल्के मनोरंजन के साथ कहा कि यहाँ अभी भी एक अनऑर्थोडॉक्स इनहेरिटेंस के अवशेष मौजूद हैं, जो उसके लिए अच्छा ही है क्योंकि उसे भविष्य की पीढ़ियों तक यह कथा पहुंचाने के लिए गवाहों की आवश्यकता थी। अतिरिक्त सुरक्षा के लिए उसने एक और कहानी गढ़ दी। उसने घोषणा की कि प्राचीन काल में एक अकल्पनीय सुप्रीम एग्जिस्टेंस एक रहस्यमय प्राचीन वृक्ष के साथ इस संसार में उतरा था और यहाँ एक रिस्ट्रिक्टेड लाइफ जोन स्थापित की थी। कहा जाता था कि वहाँ साउथ हेवन गेट मौजूद था और वह डिवाइन ट्री सीधे इमॉर्टल डोमेन से जुड़ा हुआ था। उस स्थान को डिवाइन रूइन कहा जाता था। जब लोगों ने विशाल पत्थर के टुकड़े पर डिवाइन रूइन का नाम देखा तो किसी ने पूछा कि क्या यह स्थान उसी वरिष्ठ द्वारा बनाया गया था। तभी एक मेल कल्टीवेटर उत्साह में डिवाइन रूइन के भीतर दौड़ पड़ा और दूसरों को भी जल्दी अंदर आने के लिए पुकारने लगा। उसका मानना था कि वह वरिष्ठ शायद दुनिया का अंतिम सुप्रीम एक्सपर्ट था, जबकि पक्षी रूप वाली फीमेल कल्टीवेटर अभी भी सतर्क थी और सबको जल्दबाजी न करने की चेतावनी दे रही थी। लेकिन उसके बोलने से पहले ही बाकी लोग अंदर घुस चुके थे। अंततः उसने भी दांत भींचकर कहा कि अब लौटने का कोई अर्थ नहीं है। वह फिर से पक्षी में बदल गई और यह कहते हुए डिवाइन रूइन में प्रवेश कर गई कि इतनी बड़ी फॉर्च्यूटस एनकाउंटर को खोना मूर्खता होगी। कुछ ही क्षणों में पूरा समूह साउथ हेवन गेट नामक स्थान पर पहुंच गया। सभी ने ऊपर देखा जहां आकाश में घूमते बादल धीरे धीरे अलग हो रहे थे।
महिला कल्टीवेटर बुदबुदाई कि साउथ हेवन गेट अवश्य ही ग्रेट एक्सटिंक्शन से पहले के किसी वरिष्ठ से जुड़ा होगा, क्योंकि केवल उसी युग में इमॉर्टल्स से संबंधित वस्तुएं दिखाई देती थीं। जैसे जैसे बादल हटे, उनकी आंखों के सामने एक विशाल एपिक ट्री प्रकट हुआ जो पूरे क्षेत्र के केंद्र में खड़ा था। ऑरेंज रोब पहने फीमेल कल्टीवेटर ने कहा कि शायद कोई मिस्टीरियस एंटिटी इस एंशिएंट ट्री को साथ लाकर यहाँ उतरा था और उसने डिवाइन रूइन की स्थापना की थी, या फिर संभव है कि ग्रेट एक्सटिंक्शन से पहले ही इस स्थान का नाम डिवाइन रूइन रहा हो। लेकिन अगले ही क्षण धरती फट गई और विशाल बेलें बाहर निकलकर आसपास के कल्टीवेटर्स की छातियों को भेदने लगी। यह दृश्य देखते ही फीमेल कल्टीवेटर मुड़ी और पूरी शक्ति से भागने लगी, मगर बेलों की जड़ें उसका पीछा करने लगी और वह घबराहट में जान बचाकर दौड़ती रही। कुछ ही पलों में वे बनमे वे बेलें उसके बिल्कुल पास पहुंच गईं और वह भय से उन्हें घूरने लगी। तभी अचानक वे बेलें उसकी आंखों के सामने बिखर कर राख बन गईं। वह अविश्वास में वहीं जम गई। उसे बचाने वाला कोई और नहीं बल्कि गुचेंग था, जो अचानक उसके सामने प्रकट हुआ था। लड़की लड़खड़ाकर उसे टकरा गई तो गुचेंग ने उसे संभालते हुए पूछा कि क्या वह ठीक है। फीमेल कल्टीवेटर ने तुरंत पूछा कि क्या वह सीनियर है जिसने डिवाइन रूइन की स्थापना की थी। गुचेंग ने हल्का सा सिर हिलाकर इसकी पुष्टि कर दी। फिर उसने एक अजीब सवाल पूछा कि क्या वह एक अच्छा इंसान है। यह सुनकर गुचेंग कुछ क्षणों के लिए चुप रह गया। लड़की ने बताया कि वह उसका चेहरा स्पष्ट रूप से देख ही नहीं पा रही थी। गुचेंग ने आश्चर्य से अपना चेहरा छुआ और मन ही मन समझ गया कि यह स्पेस टाइम ट्रेवर्सल का साइड इफेक्ट होगा। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि इस समय रेखा में वह बहुत अधिक लोगों के कर्म में सीधे हस्तक्षेप नहीं कर सकता, अन्यथा परिणामों का बोझ शायद उसके लिए भी असहनीय हो जाता। उसने लड़की से कहा कि इन छोटी बातों की चिंता न करे और फिर मुस्कुराते हुए पूछा, इसके बजाय बताओ, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें कल्टीवेशन सिखाऊं? ऑलराइट गाइज, यहीं पर यह वीडियो खत्म होता है। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और वीडियो को हाइप करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि ऐसे ही और अमेजिंग चैप्टर्स जल्दी आते रहें। बाय बाय, टेक केयर।